साथियों नमस्कार। हमारा नया यूट्यूब चैनल जागरूक भारत खबर में आप सबका स्वागत है। साथियों, इस हमारे नए चैनल को आप सबकी सहयोग की ज़रूरत है। आप लोग सहयोग करें हमारा और इस चैनल को बनाए रखें, ये आप लोगों का दायित्व है। आप लोग चाहेंगे तो ये चैनल सदा के लिए आप लोगों की सेवा में तत्पर रहेगा। इसलिए आप लोग हमारा और हमारे चैनल का सपोर्ट कीजिए। नमस्कार।